नमस्कार दोस्तों, आज मेरे चैनल पर स्वागत है। अगर आप लेना चाहते हैं बेस्ट एलसीडी रेटिन पैड इन ब्रांड एंड ऑलमोस्ट एंड 12 इंच, तो ये वीडियो आपके लिए। सब्सक्राइब कीजिए, आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब बिल्कुल ना भूलिएगा हमारी पहली वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। लेट्स अनबॉक्स फ्रॉम रेटिन पैड। तो दिस इज रेटिन पैड फ्रॉम अगरवारू फ्रॉम पोट्रॉनिक्स रेटिन पैड एंड रफ पैड 12 ME। लेट्स अनबॉक्स द रेटिन पैड। आइए हमको अनबॉक्स करके दिखाते हैं लाइट की हेल्प से। फाइनली ओपन इसका इसको ओपन कर लेते हैं। ऐसा है इस डिज़ाइन में, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। पोट्रॉनिक्स बाई, इसमें 2 ऐप्स सपोर्ट करेंगे, एंड्रॉयड एंड एप्पल में ऑल्सो है। इसकी एरिया है 30.4 सेंटीमीटर और इसमें हमको मल्टी कलर के ऑप्शन मिलते हैं लिखने और बाकी कुछ काम करने के लिए। ये रफ पैड 12 M की बैचिंग, पोट्रॉनिक्स की बैचिंग। बैक लुक एट द बैक साइड। दिस इज फ्रॉम पोट्रॉनिक्स गैजेट, मतलब बहुत से मेरे को गैजेट मिल सकते हैं। दे आर गैजेट फ्रॉम कीबोर्ड, कैलकुलेटर, पावर बैंक, ऑल द गैजेट्स। दिस इज फ्रॉम रजिस्ट्रेशन वारंटी स्कैन, मतलब ये हमारे वारंटी के लिए। और नीचे जो है हमारा स्कैन रफ पैड ऐप के लिए और एंड 1 साल की मैन्युफैक्चरिंग रजिस्ट्रेशन वारंटी। एंड बात करें यहाँ पे हमको मिल जाता है कि इजी इलेक्ट्रिक राइटिंग, एनवायरमेंट फ्रेंडली एंड सिंपल टैप एज बट का बटन है। एक्स्ट्रा लार्ज एंड एक्स्ट्रा डबल स्मार्ट लॉक एंड लॉन्ग बैटरी लाइफ ऑल्सो। लेट्स द अनबॉक्सिंग फ्रॉम द राइटिंग पैड। एक बॉक्स खोल लेते हैं, इसे टेप निकाल देते हैं। देखिए गाइस, ये हमारा एक सेकेंड अभी ओपन करके दिखाता हूँ गाइस। अनबॉक्स करने से पहले आपको एक बात बता देता हूँ। यहाँ पे हमको मिलती है एक रजिस्ट्रेशन वारंटी कार्ड। हम स्कैन करके अपने रजिस्ट्रेशन को वेरीफाई कर सकते हैं, जो मैंने अभी किया है कुछ समय पहले। और इस साइड आइए मेन आते हैं रेटिन पैड इस तरफ पे। तो इसके अंदर हमारा रेटिन पैड आए ओपन करते हैं तो निकाल लिए हैं। ये रहा हमारा पोट्रॉनिक्स ब्रांड का राइटिंग पैड। ब्लैक बॉडी है, पेट्रॉनिक्स बैचिंग, डिलीट बटन ऑप्शन। बैक साइड पे हमको यहाँ पे मिल जाता है एक, यहाँ पे हमको स्विच मिलता है लॉक एंड अनलॉक के लिए। इसे लॉक का और इसे अनलॉक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मॉडल नेम है मॉडल रफ पैड 12 M 10 and 25। आइए मैं इसको चला के दिखाता हूँ आपको। इसमें मैं आपको राइट करके दिखा देता हूँ से आप वो कर सकें। जैसे यहाँ पे एक्स्ट्रा की पेंसिल मिल जाती है, इसे होल्ड से निकाल सकते हैं। देख सकते हैं काफ़ी बेस्ट है, ठीक है, काफ़ी अच्छी है। काफ़ी अच्छे हैं, देख सकते हैं। इसमें कलर क्वालिटी भी काफ़ी बेस्ट आती है। इसमें हमको मल्टी कलर का ऑप्शन मिलता है। सब्सक्राइब माय चैनल। जिसको हमको हटाना हो, सिंपल इरेज एंड ऑफ। अगर आप बहुत बड़े कलाकार हो और अगर आपको कला की, इसे हम लॉक बटन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हमको कुछ भी ऐसे लिखना है, वही चीज़ दोबारा से देखिए। सब्सक्राइब माय चैनल, मैं अपना वही चीज़ थोड़ा रिपीट किया। देखिए वैसा है। आप इसको कितना भी अगर डिलीट बटन दबा लो, ये डिलीट नहीं होगा। ये देख सकते हैं, डिलीट नहीं होने वाला भाई। वापस से हमको इस बटन को से हमको लेफ्ट साइड में पुश करना। ये हमारा सारा का इस टाइप का। और मैं आपका ये बड़े थोड़े नोट्स भी बना के दिखा देता हूँ, तो अभी के लिए बने रहिए। देख सकते हैं काफ़ी बड़े हमने एक लिस्ट बना ली है। देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसको मिटाना है, सिंपल एक सब गायब हो जाएगा यहाँ पे जैसा मिलता है। बात करिए इसकी लेंथ की, तो ये हमको अक्रॉस मान के चलिए ये हमको 12 सेंटीमीटर मिल जाएगा। इसकी चौड़ा एरिया है 30.4 सेंटीमीटर। तो आप बॉक्स पे मेंशन भी है, देख सकते हैं। ये बॉक्स है, बॉक्स में यहाँ पे मेंशन भी है 30.4 सेंटीमीटर एरिया है इसकी। और बॉक्स के पीछे यहाँ पे प्राइजिंग है। प्राइजिंग की बात करें तो यहाँ पे 1500 पर ये हमको अप्रॉस मान के चलिए, अप्रॉस ये हमको 200 की आराम से मिल जाएगी इस समय प्राइजिंग की बात है। और वारंटी रजिस्ट्रेशन है। तो यही थी हमारी वीडियो। रेटिंग पैड आपको अच्छी लगी तो लाइक
अगर आपको राइटिंग पैड अच्छी लगेगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इस चैनल पे नए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ये हमको टॉप 200 का मिल सकता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लाइक शेयर जरूर करिएगा। इस चैनल पे नए हैं तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। हमारी पहली वीडियोज़ को सबसे पहले देखने के लिए टेक केयर, बाय बाय।